यार क्या हो गया? बैटरी खत्म हो गई यार। ऊपर से लैग हो ही जा रहा है, खेला ही नहीं जा रहा। फुल चार्ज करने के बाद भी इतनी जल्दी बैटरी खत्म हो गई है, बंदा खाक गेम खेलेगा इस पे। ऊपर से स्क्रीन इतनी डार्क है, नजर तो आ नहीं रहा।